बहुत सारे हमारे भाई हैं जो चैन की आवाज़ से परेशान रहते हैं कि चैन स्पॉकेट नया लगाने के बाद भी कुछ दिन के बाद चैन से आवाज़ क्यों आने लगती है, खड़ खड़ टाइप की। तो मैं भी आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, अब चैन स्पॉकेट अगर नहीं भी लगवाते हो तो हमारे भाई परेशान रहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप चैन में हमेशा अपनी बुलेट में ऑयलिंग कराया करें। इसकी चैन की कंडीशन हम आपको दिखाते हैं कैसी है, देख लीजिए। ये देखिए, इसकी चैन की जो कंडीशन है वो बहुत ही ख़राब है, एकदम सूखा हुआ। इस वजह से इसकी गाड़ी की खर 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 की आवाज़ स्टार्ट होना शुरू हो गई। तो चैन की आवाज़ से बहुत सारे हमारे भाई ऐसे हैं जो परेशान रहते हैं, जिनको चैन की नॉइज़ बिल्कुल पसंद नहीं है। तो आपको अगर चैन स्पॉकेट नया भी लगाना है और नया भी लगाए तो उसको हर एक 10 दिन 1 सप्ताह में ऑयलिंग करवाते रहें, वॉश करवाते रहें चैन को, तब आपको चैन की आवाज़ नहीं मिलेगी दोस्तों। और ऐसे वीडियो देखने के लिए राजा बुलेट धनबाद को फॉलो करें दोस्तों, सब्सक्राइब करें।